हार्दं Recording in स्वागतं। progress. कविकुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालयस्य वेदांग ज्योतिष विभागः तथा रत्नागिरी उपकेन्द्रम् अपि च गोगटे जोगळेकर महाविद्यालयः इति महाराष्ट्रस्थित रत्नागिरी जनपदे विद्यमानस्य गोगटे जोगळेकर महाविद्यालयस्य संस्कृत विभागः इत्यनयोः संयुक्त विद्यमाने भारतीय कालगणना इति विषयम् उपलक्ष्य आयोजितस्य प्रमाणपत्रीय अभ्यासक्रमस्य उद्घाटनकार्यक्रमे अहम् आशिषः भवतां सर्वेषां हार्दं स्वागतं व्याहरामि। कविकुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालय का रत्नागिरी उपकेंद्र, वेदांग ज्योतिष विभाग और गोगटे जोगळेकर महाविद्यालय का संस्कृत विभाग, इन दोनों के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित इस प्रमाण पत्रीय अभ्यासक्रम के उद्घाटन कार्यक्रम में उपस्थित सभी गणमान्य अतिथियों का मैं मेरे हृदय की गहराइयों से स्वागत करता हूं। इस कार्यक्रम में आज उपस्थित हैं मुख्यातिथि रूपेण अत्र समागताः प्रोफेसर राधाकांत ठाकुर महाभागाः, अद्यतन कार्यक्रमस्य अध्यक्षस्थानं भूषयन्तः संस्कृत कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालयस्य कुलपतयः प्रोफेसर मधुसूदन पेन्ना महाभागाः, वेदांग ज्योतिष विभागस्य प्रमुखाः प्रोफेसर कृष्णकुमार पांडे महोदयाः तथा च डॉक्टर प्रफुल्लदत्त कुलकर्णी महोदयाः गोगटे जोगळेकर महाविद्यालयस्य प्राचार्याः, अपि च अस्य अभ्यासक्रमस्य संयोजकौ श्रीमान दिनकर मराठे महोदयः तथा च डॉक्टर कल्पना आठले महाभागा, अपि च अत्र समुपस्थिताः अन्य संकाय प्रमुखाः सर्वे शिक्षकाः प्राध्यापकाः, अपि च अत्र सहभागिनः भवतां सर्वेषाम् अहं हार्दं स्वागतं व्याहरामि। कार्यक्रमस्य आरम्भं वयं मङ्गलाचरणेन कुर्मः। मङ्गलाचरणं पठति गोगटे जोगळेकर महाविद्यालय छात्रा कुमारी कनक भिडे। मूर्तित्वे परिकल्पितशशभृतो वर्त्मा पुनर्जन्मनाम् आत्मेयात्मविदां क्रतुश्च यजतां भरतामरज्योतिषां लोकानां प्रलयोद्भवस्थितिविभुश्चानेकधा श्रुतौ वाचं सददात्वनेककिरणत्रैलोक्यदीपो रविः या कुन्देन्दुतुषारा शुभ्रवस्त्रवृता या वीणारदण्डमण्डितकरा या श्वेतमासना या ब्रह्माच्युतशङ्करप्रभृतिभिः देवी सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेषजाड्यापहा। धन्यवाद। धन्यवादाः। इस कार्यक्रम में उपस्थित सभी अतिथियों का, सभी मान्यवरों का स्वागत पर भाषण से स्वागत करने के लिए मैं अभी अनुरोध करता हूं गोगटे जोगळेकर महाविद्यालय के संस्कृत विभाग की प्रमुखा डॉक्टर कल्पना भालेकर आठले महोदया। नमो नमः। अभिप्रेतार्थ सिद्ध्यर्थं पूजितो यस्सुरासुरैः सर्वविघ्नच्छिदे तस्मै गणाधिपतये नमः। कविकुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालयस्य रत्नागिरी उपकेन्द्रं
गत आङ्ग्लवर्षस्य आगस्ट् मासे प्रारब्धम्। तदा आरभ्य एव गोप्टेजोगळेकर महाविद्यालयः तथा उपकेन्द्रं मिलित्वा संस्कृतकार्यं कुर्मः, संस्कृतसंवर्धनं कुर्मः इति सङ्कल्पः कृतः। तस्य सङ्कल्पस्य अग्रिमं पदं नाम एषः कार्यक्रमः। गोप्टेजोगळेकर महाविद्यालयः तथा रत्नागिरी उपकेन्द्रम् अनयोः शैक्षणिकं सामञ्जस्यं प्रकल्पितमस्ति। वस्तुतः लिखितरूपेण सामञ्जस्यं प्रतीक्षितमस्ति, तथापि प्रत्यक्षकर्मणि वयं सामञ्जस्येन कार्यं कुर्वन्तः स्मः। तस्यान्तर्गतः एव एषः प्रमाणपत्रीय अभ्यासक्रमः अभ्यासक्रमस्य प्रारम्भः इदानीं भवति। एतस्य प्रमाणपत्रीय अभ्यासक्रमस्य उद्घाटनकार्यक्रमनिमित्तेन अत्र बहवः मान्याः समागताः। अस्य कार्यक्रमस्य प्रमुखातिथिपदं भूषयन्ति मान्याः राधाकान्त ठाकुर महाभागाः। एतद् अस्माकं भाग्यम् इति अहं मन्ये। महोदयः राष्ट्रियसंस्कृतविश्वविद्यालयस्य कुलगुरवः सन्ति तिरुपतौ। तथा च अस्य कार्यक्रमस्य अध्यक्षपदे विराजन्ते मान्याः मधुसूदन पेन्ना महोदयाः, कुलगुरवः कविकुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालयः रामटेकं नागपुर। महोदय, अस्मिन् कार्यक्रमे स्वागतं। भवतां स्वागतं करोमि अहम्। अस्य कार्यक्रमस्य नाम प्रमाणपत्रीय अभ्यासक्रमस्य यः विषयः अस्ति तस्य विषयस्य उपस्थापनं करिष्यति प्राध्यापक कृष्णकुमार पाण्डेय महोदयाः, कविकुलगुरु कालिदास विश्वविद्यालयस्य वेदांग ज्योतिष विभागाध्यक्षाः सन्ति महोदयाः। महोदय, भवतामपि स्वागतम् अहं व्याहरामि। अस्माकं महाविद्यालयस्य प्राचार्याः डॉक्टर प्रफुल्लदत्त कुलकर्णी महोदयाः अपि अस्मिन् कार्यक्रमे उपस्थिताः। महोदय, भवतामपि स्वागतम् अहम् अत्र व्याहरामि। रत्नागिरी उपकेन्द्रस्य सञ्चालकाः मान्याः दिनकर मराठे महाभागाः, तथा च महाविद्यालयस्य तथा विश्वविद्यालयस्य नैके प्राध्यापकाः शिक्षकाः, सर्वेषां स्वागतं करोमि। अत्यन्तं महत्वपूर्णं नाम ये पठितुम् इच्छन्ति, एतम् अभ्यासक्रमं पठितुम् इच्छन्ति, ते सर्वे अत्र सहभागिनः जाताः अस्मिन् उद्घाटनकार्यक्रमे। भवतां सर्वेषां स्वागतं करोमि। मार्च मासपर्यन्तं वयं सर्वे मिलामः, किन्तु अद्य उद्घाटनकार्यक्रमे हार्दं स्वागतं सर्वेषाम् अहं करोमि। वस्तुतः वयं सहजतया तिसॄणां कालगणनानां प्रयोगं कुर्मः। आङ्ग्लकालगणनां तु वयं प्रतिदिनं तस्याः प्रयोगं कुर्मः। अस्माकम् उत्सवाः यदा सन्ति तदा वयं चान्द्रकालगणनायाः प्रयोगं कुर्मः। तथा अस्माकं राष्ट्रीया कालगणना वर्तते सौरकालगणना। यदि कोऽपि आकाशवाण्यां शृणोति तर्हि प्रातःकाले प्रारम्भः एव सौरकालगणनाम् उक्त्वा एव भवति। तर्हि तिस्रः कालगणनाः परिचिताः, किन्तु यथा गणे एकः सन्देशः अस्ति, नवकालगणनाः सन्ति ज्योतिषशास्त्रानुसारेण, तर्हि तासां परिचयः अस्मिन् अभ्यासक्रमे भविष्यति इति अस्माकं विश्वासः अस्ति। अहम् एकं वक्तुम् इच्छामि अत्र, नाम अस्माकं कृते अभिमानस्य विषयः अस्ति यत् अस्माकं महाविद्यालयस्य विज्ञानविभागः नाम फिजिक्स् डिपार्ट्मेण्ट्, तर्हि सः विभागः सौरदिनदर्शिकां प्रतिवर्षं दिनदर्शिकायाः निर्माणं करोति। सर्वत्र प्रसारः अपि सौरकालगणनायाः प्रसारः अपि महाविद्यालयद्वारा भवति।
एतद् अस्माकं कृते अभिमानविषयः अस्ति इति अहम् आनन्देन वक्तुम् इच्छामि। अस्य कार्यक्रमस्य अधिकं प्रास्ताविकं मराठे महोदयः करिष्यति एव। मम मनसि यदासीत् तदहम् उक्तवती। अहं पुनः सर्वेषां हार्दं स्वागतं करोमि। अत्र उपस्थिताः सर्वे पुनः पुनः मिलिष्यन्ति एव, किन्तु अस्मिन् उद्घाटनकार्यक्रमे पुनरेकवारं स्वागतं व्याहृत्य अहं विरमामि। धन्यवादाः। अन्ये अनुग्रहीतोऽस्मि। भूरिशः धन्यवादाः। अभी मैं इस कार्यक्रम में उपस्थित कवि कुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालय के रत्नागिरी उपकेंद्र के संचालक डॉक्टर दिनकर मराठे महोदय से अनुरोध करता हूं कि वे इस अवसर पर इस कार्यक्रम का प्रास्ताविक तथा अतिथियों का परिचय कराएं। माननीय डॉक्टर दिनकर मराठे महोदय। नमस्सर्वेभ्यः। वाचं नस्य ददात्वनेककिरणस्त्रैलोक्यदीपो रविः। श्रीगुरुभ्यो नमः। कविकुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालयस्य वेदांग ज्योतिष विभागः विश्वविद्यालयस्यास्य रत्नागिरी उपकेन्द्रं तथा रत्नागिरी स्थित गोगटे जोगळेकर महाविद्यालयस्य संस्कृत विभागः इत्येतेषां संयुक्त विद्यमाने प्रचाल्यमानस्य अस्य प्रमाणपत्र अभ्यासक्रमस्य उद्घाटन कार्यक्रमे सर्वेषाम् अहं हार्दिकं स्वागतं व्याहरामि। महतः आनन्दस्य अयं दिवसः अद्य अस्माकं सौभाग्येन प्रतिष्ठितेन साहित्य अकादमी पुरस्कारेण विभूषितौ द्वौ आचार्यौ अस्मभ्यं आशीर्वादं प्रदातुम् अत्र उपस्थितौ स्तः। अस्माकं आह्वानम् अंगीकृत्य मुख्यातिथिपदं विभूषयितुम् अद्य उपस्थिताः सन्ति मम गुरवः छात्रवत्सलाः आचार्याः राधाकान्त ठाकुर महोदयाः। एते सद्यः तिरुपतिस्थितस्य प्रतिष्ठितस्य राष्ट्रीय संस्कृत विश्वविद्यालयस्य कुलपतिपदे विराजन्ते। ज्योतिषशास्त्रे विशिष्य सिद्धांत ज्योतिषे आचार्याणां महती गतिः विद्यते। ज्योतिषशास्त्रेण सह ज्योतिषशास्त्रं तु अस्ति एव, ज्योतिषशास्त्रेण सह साहित्यशास्त्रे अपि आचार्याणां समाना गतिः वर्तते। विशिष्य आधुनिक संस्कृत साहित्ये आचार्याणां महदस्ति योगदानं। चलदूरवाण्याः विषये तैः विरचितं काव्यं तु महत् प्रसिद्धम्। एतस्य काव्यस्य कृते कालिदास अकादमी द्वारा राष्ट्रीय पुरस्कारेण अपि आचार्याः विभूषिताः सन्ति। आचार्याणां पाठन शैली अत्यन्तं रमणीया भवति। गणितमपि एते आचार्याः लीलया पाठयन्ति। एतादृशस्य प्रमाणपत्र पाठ्यक्रमस्य आयोजने अपि एते आचार्याः निष्णाताः भवन्ति। 21 days कोर्स इन ज्योतिष इत्येतेषां पाठ्यक्रमः सर्वत्र विख्यातः वर्तते। अहमपि एतस्य पाठ्यक्रमस्य छात्रः। अस्माभिः अद्य यः पाठ्यक्रमः आयोजितः तस्य वस्तुतः मूलं मया ततः 21 days ज्योतिष कोर्स इत्यतः एव प्राप्तं वर्तते। तेषाम् आशीर्वादेन एव अयं पाठ्यक्रमः अस्माभिः अत्र चाल्यते। एतादृशाः आचार्याः आशीर्वादं प्रदातुम् अत्र उपस्थिताः इति दृष्ट्वा आनन्दः सञ्जायते। राधाकान्तोऽस्ति दैवज्ञः। आचार्याणां विषये किञ्चित् पद्यम् उपस्थाप्यते अत्र। राधाकान्तोऽस्ति दैवज्ञः कवीनां कुलमण्डनं। राधाकान्तोऽस्ति दैवज्ञः कवीनां कुलमण्डनं दूरवाणीति काव्येन समेषां हृदि राजते इति। एवं आचार्याणाम् अत्र अहं स्वागतं करोमि। कार्यक्रमेऽस्मिन् अध्यक्षपदं विभूषयन्ति महाकवयः कविकुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालयस्य कुलगुरवः आचार्याः मधुसूदन पेन्ना महोदयाः। एते न्याय वेदांत मीमांसा व्याकरण साहित्यादिषु शास्त्रेषु
अर्थात सर्वेष्वपि शास्त्रेषु कृतभूरि परिश्रमाः वर्तन्ते। विशिष्य योगशास्त्रे विश्वस्मिन् विश्वे विद्यमानेषु शास्त्रज्ञेषु अग्रेसराः एते भवन्ति। योगस्य प्रचारार्थं प्रसारार्थं च भारतात् बहिः अपि एतेषां प्रवासः नियमितरूपेण भवति। डीलिट् तथा युवा विपश्चित् इति बिरुदेन अपि आचार्याः सम्मानिताः सन्ति। यथा मया पूर्वमुक्तं मुख्यातिथि महोदयः इव आचार्याः पेन्ना महोदयः वर्याः अपि प्रज्ञाचाक्षुषम् इति महाकाव्यस्य कृते साहित्य अकादमी राष्ट्रीय पुरस्कारेण सम्मानिताः सन्ति। अतः अत्र द्वौ साहित्य अकादमी राष्ट्रीय पुरस्कारेण पुरस्कृतौ आचार्यौ उपस्थितौ स्तः इति आनन्दस्य अस्माकं विषयः। एतेषां विषये किञ्चित् पद्यम् उच्यते। काव्यकण्ठस्य मण्डनं मण्डितं भुवौ राजते कमलाकारः मधुसूदन वाक्पतिः इति। एते आचार्याः अद्य अत्र अध्यक्षपदं विभूषयन्ति इति आनन्दः अस्माकं। सभायाम् अस्यां ज्येष्ठाः आचार्याः प्रफुल्लदत्त कुलकर्णी महोदयाः विराजन्ते। एते प्रतिष्ठितस्य गोगटे जोगलेकर महाविद्यालये प्राचार्यपदे नियुक्ताः सन्ति। एतेषां विषयः केमिस्ट्री वर्तते। आधुनिक विषय शास्त्रज्ञः चेदपि संस्कृते संस्कृत साहित्य विषये च विशिष्य इंडियन नॉलेज सिस्टम्स इति विषये बद्धादराः एते आचार्याः भवन्ति। बेस्ट टीचर अवार्ड इंडो नेपाल एकता अवार्ड इत्यादिना एते आचार्याः विभूषिताः। मराठी भाषा संवर्धने अपि एतेषां महद् योगदानं वर्तते। कार्यक्रमेऽस्मिन् एते उपस्थिताः इति आनन्दः अस्माकम्। सभायाम् आचार्याः कृष्णकुमार पाण्डेय महोदयाः उपस्थिताः। एते अस्य पाठ्यक्रमस्य सर्वा भवन्ति। आचार्याणां मार्गदर्शने एव अयं सम्पूर्णः पाठ्यक्रमः अस्माभिः सञ्चाल्यते। एते आचार्याः ज्योतिषविभागस्य प्रमुखाः वर्तन्ते। तथैव प्राचीन भारतीय विज्ञानं तथा मानवशास्त्र इति संकायस्य प्रमुखाः एते आचार्याः वर्तन्ते। त्रिष्वपि अर्थात सिद्धांत संहिता होरा इति त्रिष्वपि स्कन्धेषु आचार्याणां समाना गतिः वर्तते। त्रिष्वपि आचार्य पाठ्यक्रमेषु आचार्य सुवर्ण पदकेन एते विभूषिताः इति आनन्दस्य विषयः। ग्रहण विषये आचार्याणां महद् योगदानं वर्तते। स्वीय पाठन शैल्या एते विश्वविद्यालये तथा नागपुर प्रदेशे अत्यन्तं प्रसिद्धाः सन्ति। इतोपि डॉक्टर कल्पना आठले महोदया संस्कृत विभागस्य प्रमुखा अत्र विराजते। महाकवि कालिदास पुरस्कारेण एषा विभूषिता वर्तते। इयं गोगटे जोगलेकर महाविद्यालये संस्कृत विभागे प्रमुखा अस्ति। अत्र विश्वविद्यालयस्य उपकेन्द्रस्य स्थापना जाता। अत्र आचार्यायाः महद् योगदानं वर्तते। एतस्याः साहाय्येन एव वयम् अत्र विविधान् कार्यक्रमान् आयोजयामः। अन्ये विश्वविद्यालयस्य संकाय प्रमुखाः आचार्याः नन्दापुरी महाभागाः उपस्थिताः। तत्र अन्ये च संकाय प्रमुखाः तथैव विभाग प्रमुखाः विश्वविद्यालयस्य अन्ये अध्यापकाः विभागीय अध्यापकाः ये अत्र अस्मिन् अभ्यासक्रमे पाठयिष्यन्ति अग्रे ते सर्वे अध्यापकाः। सर्वेषामपि अत्र स्वागतम्। अत्र ये भागग्राहिणः सन्ति तेषामपि स्वागतम्। इस भारतीय कालगणना प्रमाण पत्र पाठ्यक्रम में मुझे आपको बताते हुए मुझे हर्ष हो रहा है कि इस पाठ्यक्रम में भारत के प्रायः सभी प्रांतों से कुल 125 सहभागी यहाँ पर उपस्थित है। इसमें ज्योतिष के छात्र अत्यंत अल्प है। ज्योतिष के छात्र ज्यादा नहीं है। इतर विषयों के छात्र अर्थात साहित्य व्याकरण न्याय आदि विषय के छात्र, उसके साथ साथ आधुनिक विषय के भी छात्र अर्थात गोगटे जोगलेकर महाविद्यालय के बीएससी पढ़ने वाले 35 से 40 छात्र इस पाठ्यक्रम में जुड़े हैं। IIT मुंबई
IISc बैंगलोर तथा NIT नागपुर से भी कुछ छात्र इसमें जुड़े हैं। भारतीय कालगणना का महत्व तो सर्वविदित है, परंतु इसकी जो शास्त्रीय जानकारी है तो वह जानकारी युवा वर्ग में अत्यंत अल्प होती है, कम होती है। अतः भारतीय युवा युवा को भारतीय कालगणना का महत्व एवं इसकी प्राथमिक जानकारी अर्थात शास्त्रीय ज्ञान से अवगत कराने हेतु यह पाठ्यक्रम निश्चित किया गया है। इस पाठ्यक्रम में छात्र को प्रतिदिन वर्ग का संक्षेप में विवरण, पीपीटी के माध्यम से कक्षा और कक्षा के उपरांत वीडियो, उस कक्षा का वीडियो इत्यादि उपलब्ध कराया जाएगा। इस हर सप्ताह एक टेस्ट अर्थात एक परीक्षा भी हम करेंगे और अंत में प्रमाण पत्र भी प्रदान किया जाएगा। निश्चित रूप से सभी जिज्ञासा धारक को विषय सम्यक ज्ञात होगा, ऐसे मैं आशा करता हूँ। इन्हीं शब्दों से मैं मेरा वक्तव्य समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। हेतु संस्कृतम्। महोदय धन्यवादाः, अनुगृहीतोऽस्मि। अभी जैसे हम अभी जानते हैं, इस प्रमाण पत्रीय अभ्यासक्रम का आयोजन महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले में स्थित विख्यात गोखटे जोगळेकर महाविद्यालय के साथ कवि कुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालय कर रहा है। इस गोखटे जोगळेकर महाविद्यालय के सम्माननीय प्राचार्य डॉक्टर प्रफुल्ल दत्त कुलकर्णी महोदय, मैं उनसे अनुरोध करता हूं इस अवसर पर आशीर्वचन पूर्वक अपना मनोगत प्रस्तुत करें। डॉक्टर प्रफुल्ल दत्त कुलकर्णी महोदय। नमस्कार। It's great pleasure for me to welcome Honorable Vice Chancellor Professor Penna, Professor Thakur, Dr. Dinkar Marathe, Professor Pandey, Kavi Kulaguru Sanskrit University on the occasion of inaugural program of certificate course on Indian Kalagana, jointly organized by Kavi Kulaguru Sanskrit Vidyapit, Ramtek, Department of Vedant Jyotish, Ratnagiri Sub-Center and Sanskrit Department, गोखटे जोगळेकर कॉलेज। कालगणना म्हणजे कालमापन, प्रचलित असलेले साधन म्हणजे पंचांग। यात फलज्योतिषाचा समावेश केल्यामुळे पंचांगी खगोलशास्त्राला खूपच महत्व प्राप्त झाले आहे। परिणामतः काळाची उकल करणे, त्याची योग्य ती मांडणी करणे व निश्चित स्वरूपाचा काळ ठरवणे हे सामान्य माणसाला अवघड पडते। तात्पर्य, भारतीय इतिहासात सर्वव्यापी व सर्वसम्मत अशी कोणतीही कालगणना आढळत नाही। अनेक संशोधने या बाबतीत झाली। त्या कार्यशाळेमध्ये आपणाला भारतीय कालगणना, त्याचे अभ्यासाचे ठळक मुद्दे त्या निमित्ताने आपल्याला सर्वांना कळतील। गोखटे जोगळेकर महाविद्यालयाचा हीरक महोत्सव 75 वर्ष पूर्ण झाल्यानिमित्त हे व्याख्यानाचं आणि ह्या सर्टिफिकेट कोर्सचं जे आयोजन होत आहे, त्यामुळे मी विशेष आनंद व्यक्त करतो। आपणा सर्वांचे सहकार्याबद्दल धन्यवाद। भविष्यामध्ये नवीन नवीन गोष्टी आपण करण्यासाठी कार्यरत राहूया। I will thank all of you for joining on this virtual program. I also thank our Sanskrit department, especially HOD Dr. Kalpana Atle and her team for organizing this course, and in future I am sure this type of courses will be organized in Gokhte Zogalekar College, Ratnagiri. Thank you very much. सर बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे अभी डॉक्टर कुलकर्णी महोदय ने बताया, हमारा संस्कृत विश्वविद्यालय अभी हमारे 25 साल पूरे कर रहा है और गोखटे जोगळेकर महाविद्यालय भी उसका हीरक महोत्सव मना रहा है। इसके उपलक्ष्य में और हमारे संबंध जुड़ जाए, इसलिए इस प्रमाण पत्रीय अभ्यासक्रम का आयोजन संयुक्तिक है।
महोदय, आपका फिर से धन्यवाद। अभी इस भारतीय कालगणना के विषय पर आधारित इस अभ्यासक्रम के बारे में, इस विषय के बारे में हमें अवगत कराएंगे विभाग प्रमुख तथा अधिष्ठाता वेदांग ज्योतिष विभाग, कवि कुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालय, प्रोफेसर कृष्ण कुमार पांडे महोदया। मैं महोदय से अनुरोध करता हूं कि वे विषय का उपस्थापन करें। डॉक्टर प्रोफेसर कृष्ण कुमार पांडे महोदया। नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवम्। अचिन्त्याव्यक्तरूपाय निर्गुणाय गुणात्मने समस्त जगदाधार मूर्तये ब्रह्मणे नमः। आज के इस 30 दिवसीय या यूं कहें मास व्यापी ज्ञान महायज्ञ के अवसर पर हम सभी को आशीर्वचन देने के लिए, आशीर्वाद देने के लिए आचार्य पूज्य प्रोफेसर राधाकांत ठाकुर जी, जो केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय तिरुपति के कुलपति हैं, मैं उनको प्रणाम करता हूं। हमारे इस कार्यक्रम के प्रेरक और सर्वदा प्रसन्न मूर्ति कवि कुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालय के कुलगुरु और कालिदास विश्वविद्यालय के प्रतिष्ठित स्थान पे एक महाकवि के रूप में भी स्थापित आचार्य मधुसूदन पेन्ना जी, आज के अध्यक्ष महोदय, इस कार्यक्रम में सहयोगी भूमिका के रूप में, संयुक्त आयोजक के रूप में गोगटे जोगलेकर महाविद्यालय उपस्थित है। मैं उनके प्राचार्य डॉक्टर प्रफुल्ल दत्त कुलकर्णी जी का अभिवादन करता हूं। उसी महाविद्यालय के संस्कृत विभाग के प्रमुख डॉक्टर कल्पना आठले का भी मैं अभिवादन करता हूं। साथ ही कवि कुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालय के उपकेंद्र रत्नागिरी उपकेंद्र के संचालक डॉक्टर दिनकर मराठे जी, आज के कार्यक्रम के संचालक आशीष जी, सभी उपस्थित वरिष्ठ आचार्य, अधिष्ठाता, विविध महाविद्यालयों के प्राचार्य, प्राध्यापक और ज्योतिषानुरागी, काल गणनानुरागी या भारतीय परंपरा के अनुरागी शताधिक छात्र जो आज यहां विराजमान है, मैं सबका हृदय से अभिवादन करता हूं और प्रणाम अर्पित करता हूं। यह एक महज संयोग ही नहीं है, ज्योतिष में इसे काल के रूप में देखा जाता है कि कवि कुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालय अपना रजत महोत्सव वर्ष मना रहा है। भारत वर्ष देश आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है और गोगटे जोगलेकर महाविद्यालय अपनी हीरक जयंती मना रहा है। ऐसे त्रिवेणी, काल त्रिवेणी में मास व्यापी यह भारतीय काल गणना का ज्ञान यज्ञ का अजस्र प्रवाह एक ऊर्जा के रूप में विद्यमान होगा और हमारी जो उक्ति है स्मृति की कि एतद् देश प्रसूतस्य सकाशादग्र जन्मनः संसं चरित्रम शिक्षेरन पृथिव्याम सर्वमानवाः की उक्ति को चरितार्थ करते हुए हमें पुनः गौरव के क्षण प्रदान करने का यह एक महत्व
महत्वपूर्ण प्रयास है। मैं मानता हूं कि यह जो त्रिवेणी का कार्यक्रम है कालगणना के लिए, यह रत्न रूप में है, क्योंकि रत्नागिरी केंद्र मुख्यतया यहां जुड़ा हुआ है। और जैसे अभी आठले महोदय ने कहा कि हम सौर पंचांग, राष्ट्रीय पंचांग, ईस्वी सन ख्रिस्तीय पंचांग और भारतीय उत्सवों के प्रिय के लिए चांद्रादि पंचांग का प्रयोग हम नित्य करते हैं, ऐसी त्रिवेणी को भी यहां समाहित करने के लिए यह आयोजन है। मैं आप सभी को 2-3 मुद्दों पर ध्यान आकर्षित करना चाहेंगे कि यह जो भारतीय कालगणना शब्द है, भारतीय शब्द कहते ही हमारी सनातन परंपरा जो कल्पादि से प्रारंभ होकर कल्पांत तक और पुनः क्रम से चलती रहती है, ऐसी कालगणना का एक प्रतिबिंब उभर कर सामने आता है। यह हमारे लिए गौरवास्पद है। आज की दृष्टि से हम कहें तो यह एक जो नए विषयों के विद्यार्थी और आचार्य जुड़े हैं, उनके लिए एक वैल्यू एडेड कोर्स की तरह कार्य करेगा कि वह अपनी इस गुणवत्ता को, वैल्यू को, भारतीयता की इस वैल्यू को समझने का, उनको जानने का एक अवसर उनके लिए उपस्थित हुआ है। हम मानते हैं यह कालगणना अध्ययन का ही विषय नहीं है। यह कालगणना प्रत्येक भारतीय के जीवन का अभिन्न अंग है। यही कारण है कि हम उत्सव प्रिय देश के वासी हैं और प्रतिदिन उत्सव व्रत पर्वादि करते ही ओम विष्णु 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 ओम नमः परमात्मने श्री विष्णु पुराण पुरुषोत्तमस्य श्री विष्णोराज्ञा प्रवर्तमानस्याद्य श्री ब्रह्मणो द्वितीय परार्धे श्री श्वेत बाराह कल्पे वैवस्वत मनवंतरे अष्टाविंशतितमे कलियुगे कलि प्रथम चरणे जम्बूद्वीपे भारत वर्षे भरतखंडे आर्यावर्तांतर्गत ब्रह्मावर्तैक देशे बौद्धावतारे नाम यथा संवत्सरे उत्तरायणे दक्षिणायने अमुक वासरे अमुक नक्षत्रे अमुक राशि सूर्ये अमुक राशि से चंद्र भौम गुरु शुभ योगे शुभ करणे शुभ पुण्य तिथौ पूर्वान्ने अपराह्ने मध्याह्ने घटी फल सकल शास्त्र सूत्र स्मृति पुराणोक्त फल प्राप्ति कामः अमुक गोत्रोत्पन्नः शर्माहम देव पूजनम करिष्यामि अमुक कर्मणम करिष्यामि, ऐसा संकल्प लेते हैं। यही संकल्प हमारी इस काल गणना का एक अजस्र धारा के रूप में कार्य कर रहा है, क्योंकि यह जो संकल्प मंत्र है, सूत्र है, यह हमारी भारतीय काल गणना का सार्वभौमिक पंचांग है। आधुनिक भाषा में इसे हम कैलेंडर कह सकते हैं। इसमें सृष्टि के प्रारंभ से आज तक के समय का क्रमबद्ध गणनात्मक, जिसको हम हिसाब कह सकते हैं, प्रतिदिन हम उच्चारित करते हैं। संध्या वंदनादि में तो प्रतिदिन करते हैं। इसमें केवल काल की गणना नहीं, त्रिप्रश्न, दिक्, देश और काल, अर्थात इसमें देश, काल और पात्र, इनकी सुव्यवस्थित गणना की परंपरा है। किसी भी काल में, किसी भी स्थान में वह अपनी पहचान नहीं खो सकता, क्योंकि हम इसे नित्य करते चले आ रहे हैं। और यह पुराण पुरुष पर ब्रह्म परमात्मा श्री विष्णु की आज्ञा से जिस प्रकार कहते हैं कि ब्रह्मा की जो सृष्टि का प्रवर्तन हुआ, उसमें ब्रह्मा का एक दिन, अभी हम कहते हैं ना, उसमें द्वितीय परार्धे, उनके भी दिन की गणना करते हैं। मनुष्य के दिन की गणना तो करते ही। आगे आने वाले पाठ्यक्रम में आप समझेंगे कि इसमें कल्प क्या है, मनवंतर क्या है, मनु क्या है, काल की कितनी विधाएं हमारी परंपरा में विहित है। वास्तव में यह ब्रह्मांड को और मनुष्य का संबंध तादात्म्य स्थापित करने की एक महान परंपरा है। और यह इतना सूक्ष्म है कि भारतीय मनीषा द्वारा जो निर्धारित काल गणना का क्रम है, यह
वर्तमान की केवल जो ख्रिस्टीय कालगणना है, जिसका इतिहास मात्र लगभग 2000 वर्ष पुराना है, जब उस पर इतना गर्व किया जा सकता है, यह तो भारतीय कहते ही करोड़ों वर्षों की परंपरा समाहित हो जाती है। जहां हम इस अविच्छिन्न गौरवशाली परंपरा का उल्लेख कर रहा हूं, वहीं इसे वर्तमान में वैज्ञानिक रीति से और वैधानिक रीति से प्रामाणिकता से पात्र, स्थल और तिथि का उल्लेख आवश्यक हो जाता है। भारतीय कालगणना के इतिहास में भारतीय धार्मिक कृत्य, अर्थात उसे हम कह सकते हैं नित्य कर्म, नैमित्तिक कर्म और काम्य कर्म, अर्थात जीवन का कोई भी ऐसा विधान नहीं है जो इस कालक्रम के और बिना संकल्प के पूर्ण होता हो। ऐसी अणोरणीयान महतो महीयान के मूल सूत्र के आधार पर नित्य गतिशील होने वाला यह जो कार्यक्रम है, यह जो कालगणना है, इसमें भूगोल एवं व्यक्ति के, केवल व्यक्ति का ही नहीं, उसके कुल गोत्रादि समस्त का उल्लेख करते हुए एक कर्मबद्ध ढंग से प्रयोग प्रत्येक भारतीय नागरिक अनादिकाल से करता चला आ रहा है। इस के आधार पर सृष्टि की पूर्णायु, सृष्टि संवत, अर्थात पृथ्वी पर जो सृष्टि का काल एवं मनुष्योत्पत्ति का काल है, उसकी सम्यक रूप से गणना की जा सकती है। भारतीय कालगणना का जो आधार है वह केवल धार्मिक ही नहीं है, वह वैज्ञानिक भी है और पूर्णतः, चूंकि विज्ञान का आधार गणित है, यह पूर्णतः गणितीय है और यह नैसर्गिक आकाश के मानचित्र ब्रह्मांड के इस क्रमबद्धता, गतिशीलता पर आधारित है, क्योंकि सृष्टिकर्ता ब्रह्मा की आयु की भी गणना इसी संकल्प में की जाती है। यानी मनुष्यों के समान ही जो ब्रह्मा है, उसकी आयु भी 100 वर्ष मानी गई। मनुस्मृति में इसका उल्लेख भी आता है। ऐसे युगों की गणना, 1000 महायुगों के बाद कल्प की गणना, क्योंकि एक युग को यदि 100 वर्षों के रूप में देखें तो 43,20,000 वर्ष, 100 वर्ष एक महायुग। ऐसे 1000 महायुगों को एक ब्रह्मा का दिन बनाया गया। सर्वरी तस्य तावती, उतनी ही बड़ी उनकी रात्रि कही गई। जो नए छात्र हैं उनके लिए कुछ तकनीकी शब्द नवीन लगेंगे, हम उन्हीं तकनीकी शब्दों के पक्षों पर पूरे 30 दिन आपके साथ चर्चा करेंगे, क्योंकि यह सृष्टि एवं लय की एक जो चक्रीय गति है, जो अनादिकाल से चल रही है, और यह हमारे वैदिक ऋषियों और मनीषियों के अनादिकाल की तपश्चर्या और दिव्य दृष्टि का परिणाम है कि हम इतने प्रकार के काल गणना को एक साथ, एक समन्वय के साथ कैलकुलेट कर पाते हैं। मैं मानता हूं सृष्टि के आरंभ से हम कहते हैं तो कई ग्रंथ सृष्टि के क्रम को भी बताते हैं। लंका नगर्या उदयाच्च भानो तस्यैव वारे प्रथमं बभूव वदोसितादे दिनमास वर्ष युगादिका नाम युगपत् प्रवृत्तिः। वहां से समस्त काल की गणना प्रारंभ हुई, चाहे वो नवविध काल में कोई भी काल गणना हो। इसी तरह संवत की काल गणना सृष्टि की उत्पत्ति से, विष्णु की आज्ञा से जब ब्रह्मा ने इस कार्य को किया और प्राकृतिक घात संघात के कारण, जिसको आज हम कह सकते हैं कि वह सृष्टि द्वयाणु त्रयाणु के रूप में विकसित होती चली गई, तो ज्योतिष शास्त्र के प्रमाण के अनुसार चैत्र शुक्ल प्रतिपदा को सृष्टि का प्रारंभ हुआ। वहीं से दिन मास वर्ष युग घटी इत्यादि सभी की परंपरा प्रारंभ हुई। इसके और भी कई पक्ष हैं, इससे हम मनुष्य के उत्पत्ति काल की भी चिंतन कर सकते हैं, चाहे वो धार्मिक मान्यता के रूप में या वैज्ञानिक मनुष्य उत्पत्ति काल के रूप में या वैदिक रूप में। यदि हम इन सब विषयों पर चर्चा करते हैं तो हमें प्राप्त होता है कि
यदि वैदिक रीति से देखें तो अभी हमने वैवस्वत मनु कहा, यदि इसी मनु को ही लें तो लगभग 12,05,33,100 वर्ष से ज्यादा काल हो गए। यह काल गणना केवल भारतीय काल गणना में होगा। यदि इसको हमें ट्रांसलेट करके इंडियन कैलकुलेशन कह दे तो नहीं होगा, क्योंकि इंडिया का इतिहास तो मात्र 2000 वर्षों का है, लेकिन जब भारतवर्ष कहते हैं तो इसका इतिहास करोड़ों वर्षों का है। अभी हम जिस सत संवत्सर विक्रम संवत्सर का प्रयोग करते हैं, हम कलयुग आदि की भी गणना करते हैं। यह संपूर्ण ज्योतिष के, जैसा मैंने कहा ना सृष्टि के प्रारंभ की, तो ब्रह्मस्फुट सिद्धांत में एक श्लोक आता है कि चैत्र सितादेह उदया भानोर दिनमास वर्ष कल्पाः सृष्ट्यादौ दोलकायां समं प्रवृत्ता दिने अर्कस्य। अगर सिद्धांत के इसी प्रमाण से यदि हम यूरोप के वैज्ञानिक के वेली ने इस घटना का परीक्षण किया और उन्होंने कहा कि कलयुग का प्रारंभ 3102 वर्ष पूर्व, अगर जब हम कहते हैं कि एक स्थान पे सभी ग्रह आ गए, तो उन्होंने कहा कि लगभग 3102 वर्ष पूर्व ईस्वी से 20 फरवरी में एक समय बताया कि उस समय सारे ग्रह एक राशि एक नक्षत्र आदि में आ गए थे। और ये हमारे मनुष्यों ने इसका वर्णन किया है कालगणना के आधार पर ही। महाभारत में भी इसकी चर्चा आती है कि जब तिष्य नक्षत्र सूर्य चंद्र तिष्य नक्षत्र में आते हैं, महाभारत में बृहस्पति एक राशि में आ जाते हैं, तब कृतयुग लगता है, अर्थात कलयुग आरंभ में वही समझना चाहिए। ऐसे बहुत से विषय हैं जो हमारी काल गणना से जुड़े हुए हैं। मेरा मानना है कि आज सृष्टि से लेकर संकल्प तक ये जो लगभग जो हमारी सृष्टि का प्रारंभ, अभी हमने केवल वैवस्वत मनु के 12 करोड़ की बात कही, यदि सृष्टि के आरंभ से हम इसे लेते हैं तो हम कह सकते हैं लगभग 1,97,39,40,000 से ज्यादा सौर वर्ष व्यतीत हो चुके हैं। और यह ईसा का जो अभी वर्तमान पंचांग चलता है वह मात्र 2000 वर्षों का एक संकल्पना, इससे लाखों गुना व्यापक है। तो क्यों न हम भारतीय परंपरा की इस गणना को सभी छात्र वृंदों में, सभी विद्या अनुरागियों में हम इसे प्रचारित और प्रसारित करें। और इसमें शोध की आवश्यकता है कि यह काल गणना पूर्णतः नैसर्गिक है, जिसमें कभी भी कोई एक दूसरे में असामंजस्य नहीं होता। और इतना ही नहीं, जैसा मैंने पहले कहा, जिस परिप्रेक्ष्य में इस काल गणना के कार्यक्रम को हम लेके जाएंगे, यह ज्योतिर्गणित जैवीय लयबद्धता का भी एक प्रतीक है। क्योंकि हम कहते हैं कि हमारे अंदर भी एक बायोलॉजिकल टाइमिंग्स है और यह हमारे शरीर में सतत चलने वाली जो नाड़ी की गति है, काल है, उसका जो कंटिन्यूएशन है, एक लयबद्धता है, उसकी नैसर्गिक ध्वनि को, क्योंकि जब आप त्रुटि इत्यादि की कल्पना करें तो वहां प्राण शब्द भी आएगा, इसका संबंध ध्वनि काल और निश्चित श्वास प्रश्वास का जो काल है उसका संबंध पृथ्वी एवं ब्रह्मांड के चक्रीय गति से जोड़ने का एक अनूठा सिद्धांत है। यह अद्भुत प्रयास है, यह केवल भारतवर्ष के ऋषियों में ही प्राप्त है। इन सब जो अभी हम चर्चा कर रहे हैं, इन सब बिंदुओं पर हम 30 दिन चर्चा करेंगे, परंतु हम मांस की चर्चा, प्राणियों के जैसा हमने कहा उनके स्पंदन की चर्चा, ब्रह्मांड के स्पंदन की चर्चा, उनको आपस में जोड़ने के, और मानवीय हृदय के स्पंदन को ब्रह्मांड के हृदय के स्पंदन से जो हम जोड़ते हैं, सारे शास्त्रों का मूल यही है, यत् पिंडे तद ब्रह्मांडे। इसी मूल को देखते हुए यह कार्यशाला, मुझे लगता है कि जितने जिज्ञासु हैं उनकी अनंत जिज्ञासाओं को कुछ हद तक उनकी जिज्ञासा और बढ़ाने में कार्य करेगा और उनकी एक अभिरुचि उत्पन्न करेगा। मैं यदि संक्षेप में कहूं तो मैं उस भारतीय मनुष्यों की प्रज्ञा और तपस्या के प्रति श्रद्धावनत और जन्म जन्मांतर तक उनके प्रति
कृतज्ञता को अभिभूत हूं कि यह जितना ही अध्ययन और अनुसंधान का विषय है उतना ही गंभीर और व्यापक भी है। इस दृष्टि से काल विभाजन के अनेक गणनाओं के आधार को हम इस मास व्यापी ज्ञान यज्ञ में चर्चा करेंगे और उस काल ब्रह्म को, जिसको कृष्ण ने, भगवान कृष्ण गीता में कहा यह मैं ही काल हूं, उसको अथातो ब्रह्म जिज्ञासा की दृष्टि से, इस ब्रह्मांडीय नर्तन को समझने की दृष्टि से, भगवान शिव के उस जो नर्तन से चतुर्दश ध्वनि निकले उनका भी संबंध हमारे काल गणना से है। तो ऐसी एकीकृत गतिशील ब्रह्मांड के संपूर्ण साकार स्वरूप को जानना है तो भारतीय काल गणना, मनुष्यों की दी हुई दिव्य दृष्टि को जानना आवश्यक है, क्योंकि यह ब्रह्मांड सर्वदा गतिशील, सजीव, वर्धमान और परिवर्तनशील है। और ये सभी बिना गणित के, बिना गणना के और बिना काल के संभव नहीं। इसलिए ज्योतिष शास्त्र का एक नाम काल शास्त्र, गणित शास्त्र ऐसे पर्याय दिए गए। और यह उस दिक देश काल के संदर्भ में, जैसा मैंने संकल्प में पहले कहा, उसी को आधार बना करके आगे चलता है। पुनः भगवान श्री कृष्ण के उस वाक्य को स्मरण करते हुए मैं अपनी पृष्ठभूमि समाप्त करूंगा कि आपको इसमें कुछ बिंदु मिल गए होंगे जो आप 30 दिनों तक हमारे साथ चर्चा करेंगे कि अक्षराणाम अकारोस्मि द्वंद्व सामासिकस्य च अहमेवाक्षयः कालो धातो अहम विश्वतो मुखः। काल का ही मैं महाकाल रूप में धारण करता हूं। ऐसे पर ब्रह्म को जानने के लिए काल गणना को जानना अति आवश्यक है। अब आज के इस कार्यक्रम में मुझे प्रास्ताविकम कहने का अवसर मिला और आपके सम्मुख इसकी गौरवमयी क्षण क्या है, इस गौरवमयी बिंदु क्या है, ये 2-4 बिंदु हमने आपके सामने रखा, क्योंकि यह एक ऐसा विषय है, इस पर अनवरत अनंत काल तक चर्चा करने पर भी नए नए रहस्य उद्घाटित होते हैं, जो हमारे ऋषियों ने हम पर कृपा करके अपनी दिव्य दृष्टि से उपस्थित कराया है। उनमें से कुछ कण आप सभी के सम्मुख इस कार्यशाला में प्रयुक्त होगा। मैं आयोजकों को और आज के आशीर्वचन देने वाले आचार्य गण, आचार्य कुलपति डॉक्टर राधाकांत ठाकुर जी को प्रणाम करता हूं, आज के अध्यक्ष को प्रणाम करता हूं। अपनी वाणी को यही अल्प विराम देता हूं, क्योंकि यह प्रवाह अग्रिम 30 दिनों तक चले, ये कामना करते हुए अल्प विराम के साथ आप सभी का अभिवादन करता हूं। धन्यवाद। महोदय अनुगृहीता स्मः। भवान् अस्य अभ्यासक्रमस्य यथा योग्यम् उपस्थापनं कृतवान्, तदर्थं पुनरेकवारं धन्यवादाः। प्रतिदिनं वयम् एतादृशमेव एकैकं विषयम् अधिकृत्य भारतीयकालगणना विषये अधिकं ज्ञानं प्राप्नुमः। इदानीम् अहं राष्ट्रीय संस्कृत विश्वविद्यालयः तिरुपतिः इत्यस्य संस्कृत विश्वविद्यालयस्य सन्माननीयान् कुलपति महाभागान् प्रोफेसर राधाकांत ठाकुर महोदयान् सादरं निवेदयामि यत् ते अस्मिन् शुभावसरे स्ववचोभिः अस्मान् अनुगृह्णन्तु इति। मान्याः प्रोफेसर राधाकांत ठाकुर महाभागाः।
महोदयाः अन्म्यूट् न कृतवन्तः इति। ऐ एम् आस्किङ्ग् टु अन्म्यूट्। आचार्याः को होस्ट् अपि सन्ति, अतः ते अन्म्यूट् कर्तुं शक्नुवन्ति। जातम्। इदानीं जातम्। आचार्याः कृपया। या देवी सर्वभूतेषु बुद्धिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। मान्याः कुलपतयः मधुसूदन पेन्ना महोदयाः, अन्ये च विद्वांसः के पाण्डे, दिनकर मराठे, अन्ये उपस्थिताः विद्वांसः, अयम् अवसरः महता प्रबोधस्य भवति यत् कालिदास संस्कृत यूनिवर्सिटी अन्य अपि च संस्था मिलित्वा एकम् अद्भुतं कार्यक्रमं तत्र सञ्चालयति इति महता प्रमोदस्य विषयः भवति। तत्रापि कालगणना तु गणितशास्त्रस्य प्रथमः ग्रन्थः या प्रथमः विषयः भवति चेत् कालगणना भवति। ज्योतिषशास्त्रस्य वा गणितशास्त्रस्य वा कालशास्त्रस्य एकमेव नाम अस्ति। ज्योतिषशास्त्रं वदतु वा गणितशास्त्रं वदतु वा कालशास्त्रं वदतु, तत् एकमेव नाम अस्ति। तस्य प्रथमं नाम भवति कालगणना भवति। किमर्थं चेत् एकः वदति वैदिककाले कालज्ञानस्य गणितशास्त्रस्य महान् प्रचारः आसीत्। सः प्रथमः, he is the first research scholar who is going to tell that I am going to reveal the mathematics of Vedic time, which is told by Lagadha. I am taught by Lagadha, who is the great scholar. At that time there was no printing, no writing. He was preached, he was told by Lagadha. So Kala Jnanam Pravakshami Lagadhasya Mahatmanah. I am going to tell the knowledge which is passed by Lagadha. At that, during the Vedic period, era, there was no printing, no writing, no lipi. So it was told by teacher, by great rishis, and that gyan that knowledge was passed by through generation to generation. So a research scholar got this knowledge from Lagadha. So this is the first book that is called Vedang Jyotisham, and it is focused. Mathematics is focused there. यथा शिखा मयूराणाम नागानाम मणियो यथा तद्वत् वेदांग शास्त्राणाम गणितम मूर्धन स्थितम. Mathematics excels among all the shastras. So you see, we tell all the shastras are found in Vedas, and here this sentence, this verse is telling that mathematics is the ruling subject. Mathematics is excelling among all the subjects. So from Vedic era, so we have been witnessing that mathematics is ruling. If you know mathematics, your life will be successful. During this time of technology, during this time of computer, you see, without mathematics, you cannot run any show. So mathematics is needed to do anything. So from Vedic period to till today, mathematics is very famous and very useful for livelihood. Bhaskaracharya is telling in the end of his mathematics Lilavati, Yesham Sujati Gunakarma Vibhusitangi. Yesham Sujati Gunakarma Vibhusitangi. Those who know mathematics, those who are well versed in mathematics, those who have by-hearted mathematics, they will be successful in life. They won't sleep with empty stomach. So others with gaining great knowledge can sleep with empty stomach, but a mathematician cannot sleep with empty stomach, because mathematics is so useful subject. You can learn knowledge and sometimes you can earn good your livelihood. You can win your breads if you know mathematics. By other subjects, by other knowledge, you may be successful, you may not be successful. But mathematics, definitely you will be successful. And India, this land is always fertile for mathematics. So this is the land of genius students from Vedic eras. So you are students of today. So you should have curiosity in mathematics. You should use your talent, you should use your intelligence
to learn mathematics. So this is the right course. We were conducting 21 days very good course and to give a certificate to all the students. So I was using this course when Marathe, Dinkar Marathe and Prasad Gokhale, all were our students here. So you see, all the students are admitted in various subjects. But in the beginning, we were conducting 21 days course and we were giving certificate in our Shastra first. So that was our plan. You first get our knowledge. After that, you get the knowledge of your Shastra. So 1 month you can pass very easily. And you can get one certificate, extra certificate in your hand and extra knowledge also. So for what you have come to institute, left you get afterwards. First you get this knowledge and one more certificate. And you don't know which certificate will be very fruitful for you. So this knowledge is very important knowledge. And another thing, mathematics makes your mind very sharp. Mind your very sharp. Mathematics makes you very genius, very active. If mind is active, mind makes body active. So by mathematics, we see that our mind is active and our mind does not allow body to sleep. So mind is striking our intelligence. So mathematical course is very important for our life. It makes us very genius. It is sharpening our knowledge and it makes us very active. So by activeness, we can be successful in any field. If you know mathematics, you can solve any problems because every problem has solution. If you are a mathematician, definitely you will be knowing the solution because mathematician is searching always solution of any problem. Maybe problem difficult, but every problem lies solution in mathematics. So mathematics is such subject. You see, our ancestors, our rishis thought for discovery in mathematics, and they found a zero at the time of Vedic era. So the great gift given by our ancestor to the world is zero. If zero is not there, after 9 you have to write the shape of many numbers. Like 10, like 8 and 9, you have to give the shape of 10, 11, 12, 30, and 100, 1,000, lakh. For every number you have to give shape, and you cannot keep in your mind. You will be confused. So you cannot be so sharp. So our ancestors, our great scholars of India, we are so sharp, so intelligent, they discovered zero. And zero is magic number. Zero had great power. If 1,000, crores and crores, if multiplied by zero, everything is zero. Sometimes, if added by zero, no difference. If subtracted by zero, no difference. But if divided by zero, any small number, divided by zero is infinitive. So zero has power, you see. Just like power is magic power in zero. So they have applied their mind. They use their muscles. Not overnight they discovered zero. Just like we during our computer day and technology day, we think that we have discovered this thing, great thing. Like that, when they discovered zero, their pleasure you cannot imagine. They discovered zero in the Vedic era and they gave to the world. And so mathematics, you see, this Shashti Chatushashti Vavarna, even that Sanyuktaksharam, even that you write and we cannot pronounce. If so many letters are Sanyuktaksharam, we cannot speak it, we can write. But mathematics is easiest because only 9 ankas are there. 9 numbers are there. By 9 numbers, we are writing so many numbers. Crores and crores numbers, we can write by 9 numbers. So what I want to tell, this is the India, this is the soil where our ancestors worked a lot to develop the mathematics. They were not having any laptop, nothing, no use, nothing. What comforts? Bhaskara Shah is telling, if you want to see this result, he was multiplying, dividing, and after that he was writing only result. He was telling in the
Atra dhuli karmana pratiti. If you want to find this result, you have to go to the dust and you have to do all the long mathematics. And after doing long mathematics, you will come to this result. And this is small page. How can I show the big mathematics which is done in the dhuli, in the dust? So they were doing mathematics in the dust, on the earth. They were not having any facility. When there was no facility in India, Indians developed mathematics in such a way. India was in the limelight in the field of mathematics. If Indian scholars were leading scholars in the field of mathematics. So what I want to tell you, my dear students, actually, I should be invited to teach you, not as chief guest. It will be better if I have called to teach you. One day, it will be better for me. I will be very happy. I am not suitable for chief guest. I am actually fit for giving a good lecture for this subject. So you see, mathematics, everywhere inside is mathematics. A mathematician knows the tricks of mathematics. What you tell Dhan Shastra, everything is mathematics. Bharti Kalgarna. What is Bharti Kalgarna? What is others? You see, our Kalgarna, we do not take anything without proof. So today is Triyodasi, today is Ekadasi. You can see a sky and you can do justice. Yes, today is Ekadasi. You can do justice. Yeah, today is Amavasya. Today is Purnima. You can see a sky. Yes, today is Purnima. Because full moon is there. If half moon is there, 1/4 moon is there, never Purnima can be there. And today is Magha, today is Chaitra, Vishakha. Vishakhayam bhava Vaishakha. Chitrayam bhavat. When full moon is taking place in Chitra, that month is called Chitra. When it is going to Vishakha, Vaishakha. When it is going to Mrigashira, that month is called Margashira. So we have Bharti Kalgarna is not without proof. But we argue, no, today is not 14th February. I don't agree. You have no proof to tell, no, today is 14th February. So Bharti Kalgarna has proof. It is on the proof. They have taken only solar year of 365 days and all the months they do this and that. And they make 365 and that changing years is changing. But ours is different. Not only year, every month is with proof. Every day is with proof. If moon is joining with sun, that is called Amavasya. When moon is going 12 degree, that is called one tithi. When from 12 degree to 24 degree, that is second tithi, Dutiya. After that, up to 12 degrees sun, the moon does not appear. And after 12 degree, moon appears in Dutiya. So we tell in a practice, after Dutiya ke chand ho gaye. Because you don't appear. After long disappearance, you are appearing. So we tell in Hindi, after Dutiya ke chand ho gaye. So after long time, after Amavasya, after Pratipada, Chandra is moon is appearing. People are waiting to see new moon. So that is everywhere you will find mathematics. And you see Kal is Ananta. You cannot make it peace. Kal is, if you tell, see, if you are told to take 10 liters water from ocean and the question is, how much water is left in ocean? What is your answer? So many clouds are taking water. And ocean is like ocean. So many rivers are going with water, entering in the ocean. Ocean is ocean. So Kal is very long. There is no end, there is no start. Only we take a piece of Kal. So we tell Kalanam Antakrit Kala, Kalo Nyahakalanaatmaka. Bhutanam Antakrit Kala, Kalo Nyahakalanaatmaka. Bhutanam Antakrit Kala means Kal is very big. This Srishti starts, Srishti ends. But Kal will stay. So Bhutanam Antakrit Kala, a long time is there where Srishti starts, Srishti ends. That is big Kal. Kalo Nyahakalanaatmaka. And another time, we are taking from big Kal, a small Kal to calculate. And that calculation is being done by the movement of planets. So by movement, if you see Chandra, moon is joining sun.
and after that Chandra, moon is going ahead. Again, when moon will come and join the sun, that will, a month will be completed, Chandramas will be completed. Like that, if sun is going from one point and coming to same point, that is called a solar year. So like that, on the movement of planets, our time is fixed. And what is our Sishtikal, what is called Kal? It is told in Dharma Shastra. But a real mathematician, by being a real mathematician, I am telling the truth. When all the planets are joining, that is called Sishtyadi, Kalpadi. And after long time, again all the planets came to same point. That is called Sishtyant. Nothing. And Bhaskaracharya is laughing and telling all the scholars of Dharma Shastra that they are calculating that Brahma's half age is over. And somebody is telling, no, Brahma has completed 8.5 years. He is telling, Bhaskaracharya, that is not our duty, that is not our job. All the planets are joining at the point, that is a starting point of our mathematics. When all the planets are coming to that point, that is Shishtanta. So our mathematics ends. When Brahma is taking all the planets in his mouth and stomach, after that there is no mathematics. When the planets are not in the sky, there is no question to calculate the planet, movement of planets. So from Shishtati to Shishtanta, one kalpa term, the movement of planets during the kalpa term, we are calculating in our mathematics, in our astronomy. What Bhaskaracharya is telling. So my dear friends, I want to tell, mathematics has been very important subject, very interesting subject from Vedic era. And our Indians are very intelligent. They were philosophers, but those philosophers have used their knowledge to develop mathematics. So mathematicians, we are great philosophers, Chintakas. So they were great philosophers. They developed mathematics during Vedic time. So my dear friends, I want to tell you are going to have two benefits. On one hand, you are going to get good knowledge, and on the other hand, you are going to get a good certificate by a small time, spending some time, very 1 month time. You are going to get a good certificate also. So you enjoy, this is an enjoyable program. So you enjoy and know the Kalganna, Kalagyanam Pravachami, Lagdarsi Mahatmana. This knowledge have come from Vedic era. They were great scientists, great mathematician. Up till Bhaskaracharya, Indians were ruling and leading in the mathematics. So this is the time, right time is high. The India has to rise and you have to rise. So you study this subject, and I won't take much time. I congratulate all the participants. You are very fortunate. You very enthusiastically and energetically you join this course and study, and definitely it will be very useful for you. And in the end, when I am going to conclude, I will like to thank Penna Masudanji, who is the Vice Chancellor of this university, who has given me this opportunity, and Dinkars and others. I want to congratulate all of them. Thank you. Thank you. महोदयाः वयम् अनुगृहीताः स्मः। भवान् कालगणनायाः वैशिष्ट्यानि कथितवन्तः, भारतीयकालगणनायाः, अपि च तस्याः शास्त्राधारः अपि वर्तते इति अपि सम्यक् उपस्थापितवन्तः। You spread a huge canvas and vast canvas before all of us. भवतः पाठनशैल्याः अपि ईषद् दर्शनं सर्वे कृतवन्तः, और ये हम सभी के लिए सौभाग्य का विषय होगा अगर आपसे हमें सीखने का अवसर मिले तो। निश्चयेन अयम् आनंद विषय है। एक दिन मैं पढ़ाऊंगा, दिनकर, एक दिन मैं पढ़ाऊंगा। महोदय अनुकृताः। जी बिल्कुल सर, अवश्य। इस कार्यक्रम में आगे बढ़ते हुए मैं अभी कवि कुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालय के कुलगुरु महोदय से, प्रोफेसर मधुसूदन पेन्ना महोदय से अनुरोध करता हूं इस अवसर पर वे अपना अध्यक्षीय भाषण प्रस्तुत करें। प्रोफेसर मधुसूदन पेन्ना महाभागा।
हरिः ओम अस्मद्गुरुभ्यो नमः. Respected Radhakant Thakur sir, our beloved Pandey sir, Marathi sir, and all the other dignitaries who are present here. We have just heard a very great, encouraging and informative lecture by our Honorable Thakur sir. It's really a very interesting one that the department, Ratnagiri Subcenter of this university, has started a certificate course on Bharatiya Kala Ganana. Just now, the learned scholar has spoken about the various aspects of Kala Ganana and how Indians have marveled in that particular system. I congratulate all the participants and all the students who have taken admission, because your interest is actually that which encourages all of us. And just we have heard about this, that Kala is really very interesting topic. Right from the Vedic time, we have dealt with this topic, and we find in the Vedas the various types of Kala. Later, our Lagathacharya had particularly dwelt upon the topic, and he had given the various calculations also. That leads to the Vedic astronomy. And later development, we know that we have Bhaskaracharya, then Brahmagupta, and various others. And the book on Ganakatarangini also presents the contribution of various such great scholars, stalwarts. And I wonder many a times that such great scholars have contributed significantly to the development of this field of knowledge, that is Kala Ganana, the Indian calendrical calculations, the almanac system. But I tell you that the concept of Kala, that has always attracted the attention of the philosophers and mathematicians alike. Because in Indian philosophy also we have several theories about the Kala, because it interests. What is time? Whether it is psychological time or thermodynamic time or physical. So it's quite interesting. In the dialectical materialism of Karl Marx also we find a place for the thermodynamic aspect of time. While in the Yoga Shastra we find the psychological aspect of time. And it naturally marvels us that because there is mind, there is understanding of time, or irrespective of the mind, is there any such thing called time? So time, does it relate to only the brain, or apart from the brain, does it exist? This is very interesting topic that the various systems have very cautiously dealt with. So in general, it is meant that Kala is ultimately Khandakala and Mahakala. In the Khandakala, we have all these divisions. When it comes to the Mahakala, Ujjaini Mahakala, like that Mahakala is beyond all our reach. And there, all calculations fail. That Mahakala is very difficult to just conceive. 10 to the power of 22, till that the Brahma Varsha, till that it goes. So right from the blink of eye to the Brahma Varsha, we have made huge calculation. And as our learned sir said, that the contribution of Indians is very, very significant. And in one of the interviews, Professor Manjul Bhargav, the only mathematician who has got field medal, the only Indian mathematician who has got field medal that is equal to Nobel Prize, he has said that I marveled in mathematics, but the secret is that my forefathers, my grandfather, he
taught me Bhaskaracharya and Varahamihira, Brahmagupta, these only. So ultimately, all the great success takes us back to the roots that are there in our Sanskrit mathematical texts. But in the olden days, the mathematical texts were not pure mathematics. They generally get connected with the astronomy. So Khagola Shastra and mathematical text. And Sripati, etc., there in the south. But ultimately, you find some connection with the astronomy only. Later, astrology. But astrophysics as such could not develop because it was part of the Vaisheshika, and as you know, each system is connected with the philosophy, moksha. So therefore, it could not prosper, flourish as it expected. So finally, the mathematics also continued, and many great mathematicians have contributed in a very significant manner in that field. But now, that time has come where we have to rededicate ourselves to the study of these texts so as to explore the very, very major theories of our calculation system. Because we have been following blindly the Western system because it is easy, it is popular. But when it comes to the mathematical contribution, I find that the contribution of Bhaskaracharya and Brahmagupta is not less. For example, differential calculus, we take the name of Newton, but before him, several hundreds years before him, Bhaskaracharya developed that. Unfortunately, because he preferred Sanskrit language, and Sanskrit language has become foreign language to Indians, those texts are not properly studied. So my sincere request and appeal to all the students admitted to this course, or who are desirous of taking admission in the course, is that they should study the original texts in Sanskrit, and they decode the Sanskrit formulas and present to the modern world whatever is useful, relevant, and a matter of study. Because in IIT Pune, Mumbai, they have been working on Brahmadatta calculations. So why not in other universities? So it all depends on the students, that if you really take interest in the subject and give proper time and find out the sometimes the comparisons, similarities, dissimilarities, whatever it is. So you can come out with a new understanding of the subject that can be presented to the present the society. And modern research should focus more on this interdisciplinary, multidisciplinary studies and research. Because the National Education Policy 2020, this lays more emphasis on such kind of study and research. If you study the original text, but if you fail to compare or show contrast with the other, then your knowledge is not that valid, because the society is changing. New expectations are there, new objectives of education are coming up. So I request all the students, so please don't think that you are just doing a certificate course because you don't have any other choice and this is some pastime. No, you are actually getting entry into an ocean of knowledge, and maybe you will be exposed to the beautiful world, heavenly glory of that mathematical world, astronomy world, and you really wonder that you will be carried away. You will find that it has a lot much to offer to you. So please, this certificate course is only an entry into that vast ocean of knowledge. So therefore, remember that all Indians have this mathematical calculation logic in blood that is flowing through. That is right. Yes, sir. So this logic in the form of mathematics is also flowing. But what happened? We have been diverting that logical energy. We are using in other fields. Now, if you can focus it on this subject,
pure mathematics, comparative mathematics, and applied mathematics, I believe that you can also do wonders, and the university will be with you. And whatever new discoveries you can make through the university, you can present to the world also. And I congratulate and give all my best wishes to all the students, and especially my sincere thanks to Honorable Radha Thakur sir, because he has spent time only out of his passion and love. So through his speech, we can discern that sir has lot of love for the Sanskrit studies and love for the Sanskrit students. That's why he has paid time. And sir, this is our new center at Ratnagiri. This is Ratnagiri sub-center, where we have developed few subjects, and we are now going to international conference also. We will be organizing soon. Our education minister has promised that he would extend support, all kind of support. And our Dr. Dinakar Marathe sir is the director there. And in coming months, we will be organizing international conferences, dialogues, and other research activities also in our sub center. And I think today you have bestowed your blessings on this campus also. And if time permits, we would definitely invite you physically to come over there and bless the center. And we flourish together. Sahaviryam karavavahe, tejasvi navadhitamastu. But ma vidvishavahe, this is very important. So with these words, I conclude my presidential speech, and I congratulate and all my best wishes to the students also. Namaste. I thank Honorable VC sir for his words of wisdom. It's of a great pleasure, sir, to hear from you about Indian knowledge system as far as Indian time system is concerned. It was indeed an informative that we have learned, that we have just listened from you. Thank you very much once again. अनुगृहीतोऽस्मि महोदयः। कार्यक्रमस्य अन्तिमघट्टे अस्य उद्घाटनकार्यक्रमस्य धन्यवादसमर्पणार्थम् अहमिदानीं निवेदयामि गोगटे जोगळेकर महाविद्यालये प्राध्यापकरूपेण कार्यं कुर्वते मान्याय जयंत अभ्यंकर महोदयाय धन्यवादसमर्पणार्थं निवेदयामि। जयंत अभ्यंकर महोदय वॉकिंग कर रहे थे मैडम। थैंक यू। ध्वनि मम ध्वनिः श्रूयते वा सम्यक्? श्रूयते मम ध्वनिः श्रूयते वा सम्यक्? आम्। नमो नमः। कवि कुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालयस्य संस्कृत विश्वविद्यालयस्य वेदांग ज्योतिष विभागः तथा कवि कुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालयस्य रत्नागिरी उपकेन्द्रं गोगटे जोगळेकर महाविद्यालयस्य संस्कृत विभागः एतैः मिलित्वा भारतीय कालगणना इति विषयम् उपलक्ष्य प्रमाणपत्रीय अभ्यासक्रमस्य योजना कृता। तस्य उद्घाटन कार्यक्रमः अधुना अद्य सम्पन्नः। तदर्थम् अत्र तिरुपत्यां विद्यमानस्य राष्ट्रीय संस्कृत विश्वविद्यालयस्य अद्य प्रमुखेण उपस्था क्षमां प्रार्थये। तदर्थम् अत्र तिरुपत्यां विद्यमानस्य राष्ट्रीय संस्कृत विश्वविद्यालयस्य कुलपति प्रोफेसर राधाकांत ठाकुर महोदयः अद्य प्रमुख अतिथिरूपेण उपस्थाय
मार्गदर्शनं कृतवन्तः मनोगतं प्रकटीकृतवन्तः तान् प्रति कृतज्ञतां प्रकटीकरोमि। कवि कुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालयस्य माननीयः कुलगुरुः प्रोफेसर मधुसूदन पेन्ना महोदय स्थितः मार्गदर्शनं कृतवन्तः प्रमाणपत्रीय अभ्यासक्रमस्य द्वारा अपेक्षां प्रकटीकृतवन्तः तेभ्यः अपि धन्यवादान् वितरामि, कृतज्ञतां प्रकटीकरोमि। कवि कुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालयस्य वेदांग ज्योतिष विभागस्य विभाग प्रमुखः तथा अधिष्ठाता प्रोफेसर कृष्णकुमार पांडेय महोदयः विषयस्य यथा योग्यम् उपस्थानं कृतवन्तः, अतः तेभ्यः अपि धन्यवादान् ददामि। गोगटे जोगळेकर महाविद्यालयस्य प्रभारी प्राचार्यः डॉक्टर प्रफुल्लदत्त कुलकर्णी महोदयः कार्यक्रमे उपस्थाय शुभेच्छाः प्रदत्तवन्तः, अतः तेभ्यः धन्यवादान् वितरामि। विशेष प्रमाणपत्रीय अभ्यासक्रम वर्गस्य अद्यतनस्य कार्यक्रमस्य प्रास्ताविकं कृतवन्तः रत्नागिरी उपकेन्द्रस्य संचालकः डॉक्टर दिनकर मराठे महोदयः, अतः तेभ्यः धन्यवादान् ददामि। सर्वेषां स्वागतं कृतवत्यः गोगटे जोगळेकर महाविद्यालयस्य संस्कृत विभाग प्रमुखा डॉक्टर कल्पना अठले महोदया, तां प्रति धन्यवादान् वितरामि। अद्यतनस्य कार्यक्रमस्य सूत्रसञ्चालकः आशिष आठवले महोदयः मङ्गलगानं कृतवती अस्माकं छात्रा कनक भिडे, सर्वेपि अत्र धन्यवादार्हाः। कवि कुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालयस्य विविधाः मान्यवराः, प्रशासकीयाः मान्यवराः, सर्वे तन्त्रसहायकाः तथा च उपस्थिताः सर्वे सहभागिनाः सर्वान् प्रति धन्यवादान् प्रकटीकरोमि। वस्तुतः तिथि वार नक्षत्र योग करणं दिनमान रात्रिमान होरा मुहूर्त इत्यादिकं ज्ञातुं वयं सर्वे समुत्सुकाः, अतः तदर्थं प्रमाणपत्रीय अभ्यासक्रमस्य योजना कृता अस्ति। तदर्थं प्रमाणपत्रीय अभ्यासक्रमस्य कृते प्रविष्टाः ये विद्यार्थिनः तथा च मार्गदर्शकाः सर्वेषां वर्गस्य कृते स्वागतं कृत्वा अहं विरमामि। धन्यवादः। महोदय, भवताः अपि भूरिशः धन्यवादाः। अयम् उद्घाटनकार्यक्रमः शान्तिमन्त्रेण समाप्तिं गच्छति। श्वः आरभ्य प्रतिदिनं सायं 4:30 5:30पर्यन्तं सोमवासरतः शुक्रवासरपर्यन्तं सत्राणि प्रचलिष्यन्ति। तदर्थं भवतां सर्वेषां कृते शुभेच्छाः। कनकभिडे इति छात्राम् अहं निवेदयामि, शान्तिमन्त्रं पठित्वा कार्यक्रमस्य समाप्तिं करोतु इति। अध्यक्षाणाम् अनुमत्या कार्यक्रमः समाप्यते। ॐ पूर्णमद पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। सर्वेभ्यो धन्यवादाः। श्वः 4:30 पुनर्मिलामः। धन्यवादाः।